अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है तुस्ता। उम्मीद है जिथो सो ठीक ठाक हो सो और अच्छे अच्छे कमा भी लगी दे सो। अज इस तुसा नाल शेयर करने लगी हाँ ब्रेड चीज़ बॉल। ये बहुत ही ज़बरदस्त कबाब हैं तो चलो लगते हैं कमा ता। ये असन एक बड़ी खाने वाली चम्मच मखना दी कह दी है तो ये भी असें एक घंटे प्याज़ा दी बरीक कट के बाकी दिए ते नाल असन बरीक कटे दी थूम 5-6 तुरियां पाई थी बरीक कटे दे सुन ते इसको असं ज़्यादा रंग शंग नहीं देना। ये हल्का जहा बस इसका बस जरा जिसका पानी खुशक करना है। इस पे चौना सन बाद छुड़िए कीमा बाद छुड़िया सुन ये बीफ तक कीमे नाल असा नमक बाद छुड़िया हसबे जायका ते नाल हुण असी इस पे बाद छुड़दे हैं रतियां मिर्चां आधी चाय दी चम्मच नाल ही असी एक चाय दा चम्मच काली मिर्चां पाने ते इसको हुण करसा मिक्स ते कीमे को करसा पौंसा अच्छी तरह। ये बिच अस सुन बाद छुड़िया धनिया पाउडर ते ये थोड़ा भी पानी पाने ताकि बड़े गोश्त दा कीमा ते इसको हुण अस सुन इसी भी पकाने थोड़ी देर ढक के पकाया अस सुन ते ये हुण पक के तैयार हो गए पानी इसका खुश्क हो गए ते हुण असी इस पे पाने जी उबले दे ते कुटे दे आलू ते इसको भी असी इस पे मिक्स कर छोड़सा ताकि कीमा और आलू आप भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। आलूआ भी अस मसाले शसाले कुछ नहीं पाई दी वो अस सुन कीमे भी पाई दिन सारे ते हुण इस पे असी बाद छुड़ दियां कुतरी दियां नीलियां मिर्चां ते तुसी अपने जायके के मुताबिक काट या ज़्यादा कर रखते हो ते ये तुसी बना के खाओ बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये सुन डबरोटी के दिए तो इसको अस पानी भी सेच के फिर पानी अस नचोड़ छुड़िए तो डबरोटी को अस सुन चमचे दी या कांटे की मदद नाल तुसी इसको बरीक बरीक कुट छोड़ो इसको ते हुण असी एजा करदे हां इस विच असी कहंदे हां ये अस सुन एक कबाबा की टिक्की इतना सुन ये डबरोटी दा गुदा जे कहते थे ते इस पे अस सुने निका जा खुद ही कर छुड़िए जी इस पे अस निका खुदा बना छुड़िए ते इस विच अस सुन मसाला भर के दे आलूआं दा ते कीमे दा ते ये उत्ते असी इस उत्ते बिच भर छुड़सा नाल मोज़रेला चीज़ ये भी अस सुन कद्दूकश की दिए ते इसको इधर उधर करके ये देखो जी इसको इधर उधर करके अस सुन इसको तो बंद कर छोड़ना है। ये देखो और उत्ते अस सुन ब्रेड दा गुदा नहीं पाना क्योंकि मुझ बड़ी बॉल नहीं बनानी ये अस सुन टेनिस बॉल बनानी है जी मजाक कर दियाँ बॉलां जरा निक्कियां ही रखनियां ने। देखो ये अस सुन बना छुड़िए बॉल ये हुण असी अंडे भी इस नाल टेनिस खेडने लगी दी ए देखो अच्छी तरह इसको अस सुन अंडे भी डिप करके कट के दे ते ये हुण अस सुन नाल लाइन ब्रेड क्रम्स ते ये ताड़े ये हो गए 5-7 दाने तैयार हो गए ते हुण असी इन्हां को फ्राई कर छोड़दे हां। ये तेल अस सुन की कढ़ाई पे पा के गर्म कर छोड़िए ते ये हुण असी एक एक करके इस पे शामिल करसा ते इसको ज़रा ज़रा फिरते जुलसा आग ज़रा काट ही रहे हो क्योंकि और तो ये पकी रही है ज़रा ज़रा इसको रंग ही देना है थोड़ा ज़रा क्रिस्पी हो जाए बहुत मज़ेदार ये तुसी रोज़े में बना के खाओ बहुत ही मज़ेदार ते रेसिपी अगर तुमको पसंद आवे तो रेसिपी को तुसी लाइक ज़रूर कर दे करो देखते हो तुसी वीडियो लेकिन लाइक करना भुल जुलदे हो लाइक लाजमी कर दे करो इस नाल असती हौसला अफजाई होंदी है। और अगर तुमको मनी रेसिपी पसंद आवे तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब करके नो ताकि नवी नवी वीडियो के नाल शेयर कर दी करा। ये देखो जी बन के तैयार हो गए तो एंजॉय करो ते दुआओं भी सबको याद रखियो। ये देखो कितना मज़े है जी इसके लूला ताड़ो कितना ज़बरदस्त है गर्म बहुत है जी गर्मा गर्मा बड़ा गर्म गर्म बना के खाओ ते दुआओं भी सबको याद रखियो। मिलते नवी वीडियो के नाल ता तक अल्लाह हाफिज़।